أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون سورہ قلم کی چند آیات ہیں، ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک واقعہ عبرت کے لیے بیان فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے پکڑ فرما لیتا ہے جب انسان اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت میں دوسروں کا حق نہیں سمجھتا، شکر ادا نہیں کرتا اور بچنے کی کوشش کرتا ہے، اپنی صلاحیتوں اپنی نعمتوں کو لے کر کہ بھائی میرے ہی پاس سیف رہے اور مجھے اس میں خرچ نہ کرنا پڑے، اللہ کے دین کے لیے نہ لگانا پڑے یا اللہ کے بندوں کو نہ دوں میں، تو اللہ کا کیسا عذاب آ جاتا ہے ایسے لوگوں پر۔ ایک واقعہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، ارشاد فرمایا انا بلوناہم، ہم نے ان لوگوں کی آزمائش کی ہے، یعنی ان کو آزما رہے ہیں۔ کما بلونا اصحاب الجنہ، جیسا کہ ہم نے آزمایا تھا باغ والوں کو، آزمائش کے لیے دیتا اللہ تعالیٰ۔ اس سے یہ واضح ہو گئی بات کہ اللہ تعالیٰ جو بھی چیز دیتا ہے اس میں آزمائش ہے، پوری زندگی آزمائش ہے۔ جیسا کہ پہلی آیت میں فرمایا ہے، سورہ ملک جو آج پڑھی گئی، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، جس نے موت اور زندگی کو بنایا ہے تاکہ تمہیں آزمائے کون تم میں اچھے عمل کرنے والا ہوتا ہے، کون اچھے سے اچھا عمل کرتا ہے۔ تو موت اور زندگی کو اللہ نے اسی لیے بنایا۔ اور ایک جگہ فرمایا انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ ہم نے جو کچھ زمین پر ہے وہ ہم نے بنایا ہے زینت اللہ، زمین کے لیے وہ ایک زینت ہوتی ہے، ایک کشش کا سامان ہے۔ جو کچھ زمین پر اللہ تعالیٰ نے چیزیں پیدا کی ہیں، اسباب بنائے ہیں، مال و دولت ہے، عورت ہے، شہرت ہے اور جتنے اسباب ہیں، اللہ فرمایا ہے کہ جتنی چیزیں زمین پر ہیں وہ ہم نے بطور زینت کے بنائی تاکہ ہم آزمائیں کون اچھے عمل کرتا ہے۔ ان ساری چیزوں میں
रहते हुए। तो इम्तिहान है ये, अल्लाह ताला ने कई जगह फरमाया है कि हमारा जो भी यहाँ है वो सब इम्तिहान के लिए, इसलिए हमें इम्तिहान समझना चाहिए। जो चीज़ भी मिली हुई है या जो चीज़ नहीं मिली हुई है, अगर मुसीबत है वो भी इम्तिहान के लिए, खुशहाली है वो भी इम्तिहान। वनब्लूकुम बिश्शर वल खैर फितना, एक जगह फरमाया हम तुम्हें शर के ज़रिए से भी आजमाते हैं और खैर के ज़रिए से भी आजमाते हैं, और तुम्हें हम देखना चाहते हैं खरे हो कि खोटे हो। जैसे सोने को भट्टी में तपाया जाता है खरा करने के लिए, और जो खोट होता है वो निकल जाता है, तो हम तुम्हें आजमाते हैं शर से भी खैर से भी। फरमाया हमने इन लोगों की, आपके ज़माने वाले लोगों की हमने आजमाइश की है, उनको आजमा रहे हैं जैसा कि बाग वालों को आजमाया था। इद अक्समु लयस्रिमुन्नहा मुस्बिहीन, बाग था बड़ा अजीमुश्शान, बहुत ही फलता था वो, हर तरह की फरावानी थी। उनके अब्बा अच्छे आदमी थे, अल्लाह ताला के ऊपर ईमान रखने वाले, नेक अमल करने वाले, मस्कीनों को देते, गरीबों को देते, फ़कीरों को देते, सब का हक मानते थे, ज़कात भी निकालते, इसके अलावा भी खर्च करते रहते थे अल्लाह के रास्ते में। तो उनका इंतकाल हो गया, बेटों के पास फिर जब वो आई जायदाद वो बाग आया, तो इनका रवैया बदल गया। इन्होंने कहा कि हमारे अब्बा बहुत फैयाज थे और वो बचा कर नहीं रखते थे, यानी उन्होंने गोया के ज़्यादा अक्लमंदी का काम नहीं किया, हम लोग ज़्यादा अक्लमंद हैं, हम लोग क्या करते हैं कि ये सब लोग आ जाते हैं और बस ये आ जाते हैं ले जाते हैं, कोई काम वाम नहीं करते हैं, और आ जाते हैं जब हम बाग काटते हैं तो यतीम आ जाते हैं, फ़कीर आ जाते हैं, मिस्कीन आ जाते हैं और हमसे मांगते हैं। हमारे अब्बा दे देते थे, वो थोड़ा ज़्यादा समझदार नहीं थे। तो इद अक्समु लयस्रिमुन्नहा मुस्बिहीन, उन्होंने कसम खाई कि हम बाग काटेंगे तो सुबह सुबह काट लें, सब लोग सोते रहेंगे और हम लोग काट के ही ले आएंगे, इन लोगों को खबर भी नहीं होगी। वहाँ काटते वक्त आ जाते हैं ये लोग, तो जो फल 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 आ गया है, अच्छा खासा फल आ गया है, और यतीमों को देंगे तो कम हो जाएगा, तो क्या तरकीब करें। उन्होंने कसम खाई, सब ने मिल के मशवरा किया और कसम खाई, यानी बड़ी प्लानिंग बनाई कि सुबह सुबह काट ले जाएंगे। वला यस्तस्नून, और उन्होंने इंशाअल्लाह भी नहीं कहा, वला यस्तस्नून, बस उनको एक ज़ोम था, एक गुरूर था और एक इरादा किया उन्होंने, बस उन्होंने कहा कि सुबह काट लेते हैं। इधर उन्होंने प्लानिंग बनाई, इधर अल्लाह ताला ने तदबीर फरमाई। फतौफ़ अलैहा ताइफ़ुम मिन रब्बिका वहुम नाइमून, तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से अज़ाब ने घेर लिया उस बाग को, बाग पर अजाब आ गया चारों तरफ से। वहुम नाइमून, वो रात में सोए हुए थे, प्लानिंग बना कर के सुबह जल्दी उठना, 3 बजे ही उठ जाना ताकि सुबह सुबह काट लें, सब लोग सोते रहे। रात ही में जब वो सो रहे थे तो अजाब आ गया। फअसबहत कसरीम, और कोई आग बबूला आया, कोई आफत आई, वो बाग ऐसा हो गया जैसे कोई काट ले गया, कोई फल का नाम निशान नहीं। फल अच्छा आया हुआ था, इन्होंने कहा कि हमारे अब्बा ठीक नहीं समझते थे, इनकी समझ में थोड़ा कसूर था, सब मिस्कीन लेके कम कर देते थे, हम जो है पूरा सेफ बचा लेंगे, अपना पूरा ख़जाना और पूरा माल जो है लाके जमा कर लेंगे अपने खिलियान में और फिर बेच देंगे, मालदार हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा अच्छा, हमने दिया है, तुम समझ रहे हो हमारा है, ये देते हैं, मखलूक की खिदमत भी करो इसमें से। तो असबहत का सरीम, वो कटा हुआ हो गया, रात में कोई काट ले गया, आफत आई अल्लाह ताला की तरफ से, कोई ऐसा हो गया जैसे काट ले गया। फतना दो मुसबिहीन, उनको तो खबर नहीं, सो रहे थे वो। फतना दो मुसबिहीन, एक दूसरे को पुकारा, अरे
फुला कालू लालू चलो चलो चलो, सबको उठाया, सुबह सुबह एक दूसरे को आवाज़ दी, चलो बड़े भैया आओ, मंझले भैया आओ, सबने एक दूसरे को पुकारा, अनिगदु आला हरसिकुम, अरे चलो चलो सुबह सुबह चलना नहीं है क्या अपनी खेती की तरफ, इनकुन तुम सारी मीन, अगर काटना है सेब बचाना है तो चलो जल्दी से, टाइम ज़्यादा हो जाएगा। फंतलकुहुम यतखाफतून, तो चले वो और रास्ते में भी चुप चुप के बातें कर रहे थे, अल्लाह यदुखुलन्नहल यौम अलैकुम मिस्कीन, अरे चुप, यहाँ वो फुला फकीर का घर पड़ता है वो भी आ जाएगा, आज कोई मिस्कीन ना आने पाए, बातें भी कर रहे थे चुप चुप के खुसर खुसर करते हुए, आज कोई मिस्कीन ना आने पाए, अल्लाह यदुखुलन्नहल यौम अलैकुम मिस्कीन, बिल्कुल सेफ बचना है, एक दाना भी नहीं जाना चाहिए, अल्लाह यदुखुलन्नहल यौम अलैकुम मिस्कीन, आज कोई मिस्कीन ना आए हमारे बाग में। वगदौ अला हर्दिन क़ादिरीन, बड़े ज़ोम में गए कि हम काटने पर क़ादिर हैं। फलम्मा रऔहा क़ालू इन्ना लदाल्लून, अपने बाग में पहुँचे, देखा अपने बाग को तो पहले तो कहने लगे इन्ना लदाल्लून, अरे रास्ता भटक गए यार, फिर कहने लगे अरे यार ये उसका खेत भी तो है, ये कुआं भी तो वही है यार, ये दरख्त भी तो है, तो कहने लगे बल नहनु महरूमून, रास्ता नहीं भटके हैं भैया, किस्मत कूट गई है, तुमने जो प्लानिंग बनाई थी इधर अल्लाह की प्लानिंग हो गई है, महरूम हो गए अब, तुमने मिस्कीनों को महरूम करना चाहा, फ़कीरों को महरूम करना चाहा, अल्लाह ने लो अपनी को महरूम कर दिया। बल नहनु महरूमून, قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون, तो जो अच्छा भाई था उसने पहले भी समझाया था उनको कि यार ऐसा ना करो, मिस्कीनों को दे दो, क्या हरज है, तो दे देना चाहिए, कहने लगा वो उनमें जो अच्छा था, मैंने तुमसे नहीं कहा था लौला तुसब्बिहून कि तुम अल्लाह की तस्बीह बयान करो, अल्लाह का नाम लो, सिर्फ अपने गुरूर में ना रहो, घमंड में ना रहो, ये जो है अल्लाह ताला को पसंद नहीं है ऐसा गुरूर घमंड और मिस्कीनों को ना देने की कसम खाना, मैंने तुम्हें अल्लाह के जिक्र करने की तस्बीह करने की पहले भी मैंने नसीहत की थी, तो कहने लगे सुबहान रब्बिना, सुबहान अल्लाह पढ़ने लगे, अब पढ़ लेते हैं चलो, पहले नहीं पढ़ा तो हम तो जालिम हो गए, तो बाद में फिर कहना पड़ता है इंसान को, जब वक्त पर नहीं है तो फिर समझ में आ जाती है बात, हाँ ये सही बात है। फ़अक़बला बाउबुहुम अला बाउदीन यतलावमून, फिर लगे अब एक दूसरे को मलामत करने, अरे यार मुझे भी समझ में आ गई थी, वो तो ये छोटा है ना ये ज़्यादा ही बढ़ रहा था आगे, आप भी तो ऐसे ही कह रहे थे, अब मेरा नाम लगा दिया, अब एक दूसरे को मलामत करने लगे, तो कि तुम जो है तुमने कहा था, नहीं तुमने भी तो कहा था। और फ़अक़बला बाउबुहुम अला बाउदीन यतलावमून, तो कहने लगे सब मिल के यार सभी की गलती है, या वैलना इन्ना कुन्ना तागीन, हाय हमारी तबाही हो, हम तो हद से गुजर गए इसीलिए अजाब आ गया। असा रब्बुना अन युब्दिलना खैरन मिन्हा इन्ना इला रब्बिना राग़िबून, अब उम्मीद है अल्लाह ताला इससे बेहतर दे देगा, अब अल्लाह ही की तरफ हम इल्तिजा करते हैं, अल्लाह की तरफ लो लगाते हैं, तो अब तौबा वोबा कर ली, अगर सच्चे दिल से की है तो फिर अल्लाह दे भी देगा इंशाअल्लाह ताला, और अगर बस सिर्फ माल बचाने के लिए आया फिर वापस ऐसा ही अमल हो जाएगा, तो ऐसी बात है, लेकिन बहरहाल वो शर्मिंदा हो गए, कहने लगे अब उम्मीद है, अब अल्लाह ताला की तरफ लो लगाओ और अल्लाह को मानो और अल्लाह का हक मानो, अल्लाह की इताअत करो, अब अपने गुरूर में ना रहो, सिर्फ माल और दौलत के नशे में ना रहो, अल्लाह ताला इसके बदले में अच्छा दे देगा। कदालिक अलआज़ाब, अल्लाह फरमाता है ऐसे ही आज़ाब आता है हमारा, कदालिक अलआज़ाब, ये आगे जो एक लफ्ज़ अल्लाह ताला ने कह दिया कदालिक अलआज़ाब, इससे ये बात बता दी कि ये इन्हीं के साथ ख़ास नहीं है, इस तरह का वाक़िया होता है, आप चाहे ना समझ पाएँ, ऐसे देखे होंगे लोग आपने कि बड़े अच्छे थे, हर एतबार से आप देख लीजिए, माल और दौलत में भी आपने देखे होंगे कि माल और दौलत की फरावानी थी, बहुतात थी, तो फिर वो जो है सब धंधा बंद हो गया, समझ नहीं पा रहे हैं, वो असबाब ढूंढ लेते हैं कि ऐसा हो गया था, अरे वो तो ऐसा हो गया था, तो बड़ा धंधा था सब ठप हो गया, वो कह रहे हैं अरे वो ऐसा हो गया था ढंग, वो इसलिए नुकसान लग गया, तो ऐसे सेहत वाले देखे होंगे आपने, फिर सब डाउन हो गया, कैंसर में मुब्तला हो गए, वो हो गए, ऐसा हो गया, बीमारियाँ आ गई,
तो क्यों हुआ इसके ज़ाहिरी असबाब देखते हैं लोग, लेकिन ये नहीं देखते कि कुछ रूहानी असबाब भी होते हैं कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला पकड़ फरमा लेता है। कदालिकल अज़ाब, अल्लाह का अज़ाब ऐसे ही इंसानों को घेर लेता है जब अल्लाह ताला की नियामतों में वो अल्लाह की इताअत नहीं करते हैं और शुक्र अदा नहीं करते हैं, आजमाइश में वो कच्चे निकलते हैं और उसको आजमाइश का ज़रिया नहीं समझते हैं, तो फिर अल्लाह का अज़ाब ऐसे ही आता है बंदों पर। और ये दुनिया का अज़ाब है इसलिए कि आगे अल्लाह क्या फरमा रहा है, वला अज़ाबुल आखिरति अकबर, और आखिरत का जो अज़ाब होगा ना मानने वालों के लिए, अल्लाह की ना शुक्री करने वालों के लिए, नियमतों की ना कदरी करने वालों के लिए, और जो दिया है अल्लाह ने उसमें हक ना मानने वालों के लिए, आखिरत का अज़ाब तो इससे बहुत बड़ा हुआ है। लौ कानू यालमून, अगर लोग समझें तो समझ लें, इस वाक़े से इबरत हासिल कर लें। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।